नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त जयप्रकाश। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। नई वीडियो के साथ मैं फिर से आपकी सेवा में हाजिर हूं। तो चलिए दोस्तों, चर्चा करते हैं इस वीडियो में, और वो चर्चा आज इस बहेड़े के विषय में है। जी हाँ दोस्तों, ये जो फल आप देख रहे हैं ये बहेड़े के फल हैं और साथ में रखी इसकी पत्तियां हैं, जो महुए की पत्तियों की तरह ही थोड़ा बहुत देखने को मिलती है, और दूर से देखने पर इसका पेड़ और पत्तियां महुए की तरह ही प्रतीत होते हैं। और इसके और अन्य नामों की अगर बात करें तो बहेड़ा, विभीतक, भूतवासा, फिनास, बहरा, बहेरा आदि नामों से इसे हिंदी क्षेत्रीय भाषाओं में जाना जाता है। और इसकी बात करें तो समस्त भारतवर्ष में ये पाया जाता है। फरवरी मार्च में इसके पत्ते झड़ जाते हैं, उसके बाद नए पत्तों के साथ इसके फूल आ जाते हैं। जनवरी फरवरी तक इसके फल पककर गिरने लग जाते हैं, और जानकार जो है इसे बीनकर घर ले जाकर अपना इसका इस्तेमाल करते हैं। चरक संहिता में इसको ज्वर, हर, शिरोविरेचन और सुश्रुत संहिता के त्रिफला व मुस्तादी गणों में इसका उल्लेख मिलता है। सुश्रुत अनुसार बहेड़े का तेल बाल काला करने के रूप में उत्तम है। गुण कर्म इसके देखे जाएं तो बहेड़ा त्रिदोष हर होता है, आँखों के लिए हितकारी, केशवर्धक और फलित रोगों में भी ये फायदा करता है, जैसे फलित रोग, बालों का असमय सफ़ेद होना। तो हृदय रोग में भी ये लाभकारी होता है। और इसकी तासीर की बात करें तो बहेड़ा उष्ण होता है। लघु विरेचक, स्वर भंग आदि में ये लाभकारी होता है। हरड़, बहेड़ा और आंवला मिलाकर इनका जो चूर्ण तैयार किया जाता है उसी को ही त्रिफला चूर्ण कहा जाता है। तो कुछ औषधीय प्रयोगों में अगर इसका उपयोग किया जाए तो इसका तेल आप जो है बालों में लगाएं तो इससे बालों को पौष्टिकता मिलती है और बाल जो है पोषक होते हैं। और इनसे जो बालों की जो समस्याएं होती हैं, नाना प्रकार की, बालों का कमज़ोर होना, बालों का झड़ना, उसमें जो है ये काफ़ी लाभ करता है। और बात करते हैं आँखों की रोशनी के विषय में, तो आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप जो है बहेड़े का चूर्ण और शक्कर का सेवन आप नियमित पूर्व से करते हैं तो आप जो है इसका लाभ पूर्ण रूप से देखते हैं। इससे जो है आँखों की रोशनी बढ़ जाती है। और बात करते हैं लार बहने की, तो बहुत से बच्चों में या बड़ों में ये शिकायत देखने को मिल जाती है। तो इसका आप जो है 1.5 ग्राम की मात्रा में इसका सेवन करते हैं तो इससे जो है लार का बहना वह ठीक हो जाता है। और बात करते हैं खांसी की, तो खांसी में आप इसके छिलके को ले करके उसको चूसते हैं तो उससे खांसी में बहुत ही आराम देखने को मिलता है। और खांसी की बात चली तो कांस के साथ अगर श्वास भी चलता है तो आप बहेड़े फल में घी चुपड़कर उसके ऊपर आटे का 1 अंगुल मोटा लेप लगाकर इसे चूल्हे की आग में पकाएं, और वह जब पक जाए और तो इसके अपने आप ठंडा जब हो जाए तो उसे आटा निकाल कर उसके ऊपर का आप बहेड़े के छिलके को निकाल लें और उसको जो है चूसते हैं तो उससे खांसी, श्वास तो ठीक होता ही है और जुखाम भी ठीक हो जाता है। साथ ही जो गले की जो स्वर हैं वो साफ़ नहीं आते, वह गला भी साफ़ हो जाता है और आवाज़ साफ़ आने लगती है। और बात करते हैं कुछ हृदय रोगों में, तो जैसे कि हृदयवात होता है तो आप जो है इसके बहेड़े के फल का चूर्ण लेकर इसमें अश्वगंधा बराबर मिलाकर और इसको जो है 5 ग्राम की मात्रा में लेकर गुड़ मिलाकर गर्म जल के साथ इसका सेवन करते हैं तो उससे जो है हृदयगत वात का शमन होता है, वह ठीक हो जाता है। और बात करते हैं अतिसार यानी कि दस्त में, इसके पेड़ की 2 से 5 ग्राम छाल 1-2 नग लौंग मिलाकर उसमें पीसकर और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसको जो है कम से कम दिन में 3 से 4 बार इसे चाटते हैं तो इससे जो है दस्त में काफ़ी आराम मिलता है। और बात करते हैं शोथ में, तो बहेड़े के बीजों को पीसकर लेप करने से सभी प्रकार के शोथ यानी सूजन, दाह यानी कि जलन और जो दर्द होता है, पीड़ा होती है, वह ठीक हो जाती है। तो कंडू रोग में अगर इसका उपयोग किया जाए तो बहेड़े फल का जो इसकी मींगी होती है उसका तेल लेकर उस कंडू पर आप लेप करते हैं तो उससे जो है उसकी जलन ठीक हो जाती है और इसके मालिश से खुजली और जलन मिट जाती है। और बात करते हैं एक महत्वपूर्ण प्रयोग के विषय में, जैसे कि कई भाइयों को नपुंसकता की शिकायत हो जाती है तो वह जो है 3 ग्राम बहेड़े के चूर्ण में 6 ग्राम गुड़ मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम सेवन करते हैं तो उससे नपुंसकता तो मिटती है, साथ में कामेच्छा की शक्ति भी बढ़ जाती है। तो आशा करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो कृपया कर इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो इसी के साथ ही आपके स्वास्थ्य की कामना के साथ मैं अब आपसे विदा चाहूँगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।